यात्रीगण कृपया ध्यान दें। अब भारतीय रेलवे एक बहुत बड़ा बदलाव करने जा रहा है। बोर्डिंग स्टेशन हम 15 मिनट पहले भी चेंज कर सकते हैं। जो पहले सुविधा होती थी 8 से 20 घंटे पहले हमारा बोर्डिंग स्टेशन जो चार्ट प्रिपेयर हो जाता था तो हम बोर्डिंग स्टेशन चेंज नहीं कर सकते थे। लेकिन अब रेलवे बहुत बड़ा बदलाव करने जा रहा है यात्रियों की सुविधा को देने के लिए कि हम अपना बोर्डिंग स्टेशन 15 मिनट पहले भी चेंज कर सकते हैं। और ये जो बदलाव है ये 19 फरवरी से लागू हो जाएगा। धन्यवाद।